बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वली ऑटोमोटिव सर्विस में खुशामदीद। आज जी हमारे पास निसान है जी, निसान की जोक है जी, हमारे पास जोक है जी 2013 मॉडल है। और कस्टमर की कंप्लेन है जी, इसमें एक तो मिसिंग है और स्लो में झटके हैं, बहुत ज़्यादा जर्क हैं। और इसमें जर्क लाने के बाद इसकी चेक लाइट आ गई है। अब इसको हम स्कैन करके चेक करते हैं। ठीक है, निसान में जाके हम जाएंगे, मैनुअल सिलेक्शन पे जाएंगे, उसके बाद जापान पे जाएंगे हम। उसके बाद हम इसको सर देखेंगे जोक किधर है, निसान जोक, जोक इसका मॉडल नेम है। ठीक है, और ये हम जाएंगे 2013 में जाएंगे। हेल्थ रिपोर्ट ले लेंगे इसकी, कोई और फॉल्ट वगैरह तो नहीं है। जितने भी इसके जो हेल्थ रिपोर्ट में होता है कि जितने भी आपके मॉड्यूल लगे हुए हैं कंप्यूटर, जितने भी चीज़ों के लगे हुए हैं, तो वो सारे स्कैन करेगा। इंजन में हमारा एक फ़ॉल्ट आ रहा है, फ़ॉल्ट हम चेक करते हैं। जी हमारा आ रहा है जी P0301 सिलेंडर मिस फायर। जो पहला सिलेंडर है इसका जो मिस फायर है, इंटर करते हैं इसमें। रीड दोबारा करते हैं इसको। ये देखो मिस फायर आ रहा है एक सिलेंडर का, इसको हम क्लियर करते हैं। ये हो गया, हमारा चेक लाइट चली गई है जी। अब हम इसको जाके कॉइल इसकी चेक करते हैं। पहले इसका इनटेक ओपन कर लेंगे। 3 कॉइल इसके नीचे लगी हुई हैं। ठीक है, पहली, दूसरी और तीसरी इनटेक के नीचे है। ये इसका सारा थ्रॉटल समेत सारा बाहर आएगा। ठीक है, आराम से आपने सारे इसके पाइप्स वगैरह उतार लेने हैं और इसके जो काबले लगे हुए हैं वो भी उतार लेने हैं आपको। ठीक है, जब ये मिस फायर का जो आता है ना, कोई भी मिस फायर 1 सिलेंडर 2 सिलेंडर, ठीक है, सबसे पहले हम इसकी जो चेक करते हैं ना, तो कॉइल चेक करते हैं। फिर उसके बाद कॉइल ठीक है, उसके बाद फिर हम इसके प्लग चेक करते हैं। प्लग भी ठीक है तो फिर इसके जो है, इसके जो है इंजेक्टर के जो करंट्स हैं, पल्स और उसकी स्विच करंट, और उसके बाद इसके इंजेक्टर के बाद फिर आ जाता है हेड में मसला। वॉल टैपर्ट हो सकते हैं, आपके जाम हो सकते हैं, या वो मैकेनिकल आ जाता है। ठीक है, वो सबसे एंड में वो देखते हैं इसके वॉल टैपर्ट। ठीक है, चलिए अभी देखते हैं इसमें क्या निकलता है। थ्रॉटल का भी ग्रिप उतार लेंगे, इसी के साथ ही है सारा, ये बाहर आएगा। इसकी जो है पानी वाली बोतल है, जो रेडिएटर वाली बोतल है, वो भी बाहर निकालेंगे इसकी। इसकी जो काबले 4 वो उतार लेंगे। ठीक है, ठीक है, 14 के लगे हुए हैं। ठीक है, वो उतार लिया हमने। आराम से इसको बाहर निकालेंगे, सारा ऊपर उठा लेंगे। ठीक है, सारी चीज़ें हमारी उतरी हुई हैं। और
और ये जी इसकी कोयल पहले भी चेंज हुई है, तो ये देखें। ठीक है, कपलर हमने उतार लिया, अब कोयल इसकी बाहर निकालते हैं। कोयल हमने बाहर निकाल ली, इसकी कोयल में ही लग रहा है हमें मसला। ठीक है, और ये हमने इसका जो स्प्रिंग निकाला था ना, जो इसकी कोयल को ओपन की थी, वो बिल्कुल ब्लैक हुआ था और लूज़ था। थोड़ा सा हमने इसको टाइट किया और सुबह इसको वॉश किया है इसकी जो स्प्रिंग को। ठीक है, और इसमें लगा देंगे एक दफ़ा। हम देखते हैं रिपेयर करके, वैसे कोयल वैसे होती है, वो चेंज ही है। ठीक है, जब ये मसला आ जाए, तो ये हमारे पास नहीं थी, तो हमने इसको ओपन करके इसको जो बफ़ के साथ हमने इसको साफ़ किया है। स्प्रिंग को साफ़ करने के बाद थोड़ा सा खींचा है और लगा दिया है, और इसके बाद हम थोड़ी सी इसको सिलिकॉन लगा देंगे थोड़ी सी। ठीक है, अगर ये फिर भी दोबारा मसला करे तो फिर आपने इसको चेंज ही करना है। ठीक है, जब ये इलेक्ट्रिकल की कोई भी चीज़ इसकी ख़राब हो जाए ना, तो इलेक्ट्रिकल को चेंज ही होती है, रिपेयर बहुत कम होती हैं। ठीक है, पर ये हमने अभी रिपेयर कर रहे हैं। रिपेयर करने के बाद अब लगा के चेक करते हैं चलती है या नहीं। सिलिकॉन हम इसलिए लगा रहे हैं कि ये लूज़ है थोड़ी सी, तो एक तो इसकी जो करंट है वो बाहर ना आए। ठीक है, और लूज़ ना रहे। हमने जो 4 नंबर वाली एक कोयल वो उतार लेंगे, वो हम पहले नंबर पे लगाएंगे। अगर ये मसला कर गया दोबारा ये तो हम इसका इंटेक खोले बगैर भी बाहर निकाल सकते हैं। ठीक है, ये हम ये पहले से निकाल के चौथे में से निकाल के पहले पे लगाएंगे। ठीक है, और ये हमने रिपेयर की है, जो हम वो 4 नंबर पे लगा लेंगे। ठीक है, क्योंकि हमें कंफर्म हो गया कि यही मसला कोयल का ही है। ठीक है, प्लग उन्होंने कहा हमने कोई 10,000 पे चेंज करवाए हुए हैं इसके पहले। दोबारा इसकी इनटेक लगा के फिटिंग कर देंगे। ठीक है, चैन वगैरह ठीक बैठे इसका। ठीक है, ध्यान कर लेना आपने। अगर इसमें ज़रा सी भी लीकेज आ गई ना, तो ये गाड़ी डिस्टर्ब करेगी आपको। इसके आरपीएम ऊपर नीचे करेंगे होंगे। ठीक है, ज़रा सी लीकेज हवा की है वो होगी इसमें, तो ये आपने बड़ी तसल्ली के साथ करना है इसको आराम से। इसके जितने भी काबले हैं ये आपने पहले आपस में मेल लेने हैं सारे हाथ के साथ। ठीक है, जब ये हमारे पास गाड़ी आई थी तो इसमें ना स्लो में हल्के हल्के जर्क थे। जब इसको रिवर्स करते हैं हल्का हल्का जर्क था इसमें। ठीक है, तो अब हम इसको लगाने के बाद ट्राई लेंगे, चेक करेंगे जर्क ख़त्म हुए हैं या नहीं, और स्कैनर में भी इसके कोड चेक करेंगे ट्राई लेने के बाद भी। इसके पाइप वगैरह आपने लगा देने। एक भी पाइप रह गया तो आपकी जो आरपीएम है वो डिस्टर्ब हो जाएंगे, ऊपर नीचे होंगे। ठीक है, गाड़ी आइडिया पे खड़ी नहीं होगी। तसल्ली के साथ आपने इसके पाइप वगैरह सारी फिटिंग कर लेनी है जो जो आपने खोला हुआ है। ठीक है,
इसके 4 सिलेंडर हैं, जो इसका मिस फायर 1 आया है, 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है, 4 भी आ सकता है। सेम मेथड यही आपने करना है जो हमने आपको बताया पहले, ठीक है। फिटिंग होगी हमारी सारी, एक कॉइल हमने बाहर निकाल ली है, ठीक है। अगर खुदा न खास्ता अगर फिर मशीन मिसिंग की, हम यहाँ से इनटेक खोले वगैरह हम ओपन कर लेंगे इसे और चेंज कर देंगे, ठीक है। अगर इसने खुदा न खास्ता किया, अभी हमने स्टार्ट कर दी है गाड़ी और हम इसको स्कैन एक दफ़ा दोबारा कर लेते हैं। कोई पेंडिंग में कोड तो नहीं आ रहा इसका। कॉइल शॉर्ट हो तब भी ये इसके पेंडिंग में आ जाता है। ये शॉर्ट तो नहीं थी, बट इसमें जो स्प्रिंग था वो थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा था, वो प्रॉपर इसके साथ टच नहीं था, तो काफ़ी ब्लैक हुआ था। हमने वो इसको बफ़ के साथ साफ़ किया है और थोड़ा सा इसको खींच के लंबा किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अभी तो ठीक हो गया। गाड़ी में अभी कोई जर्क भी नहीं है स्लो में, ठीक है। हम दोबारा इसको स्कैन कर लेते हैं। जापान में हम दोबारा ये चोक तेरा मॉडल इंजन में कोई नो फॉल्ट कोड आ रहा है, ठीक है। हम इसकी अब ट्राई लेंगे, वर्स करके स्लो में भी लेंगे और इसकी तेज़ में भी लेंगे। अभी ये देखें, अभी ठीक है, बिल्कुल फास्ट में भी लेंगे इसकी 100-120 पे जाएंगे। अब हम 80 से 100 पे जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बिल्कुल ठीक है। और ये हमारा जो दोबारा हमने फॉल्ट कोड दोबारा चेक किए हैं, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई कोड वगैरह पेंडिंग भी नहीं आ रहा, ठीक है। वो कोई मिसिंग वगैरह भी नहीं है, ठीक है, ठीक है। और ये हम स्लो में भी चला रहे हैं, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह कोई जर्क वगैरह को कुछ नहीं है। अगर खुदा न खास्ता अगर दोबारा ये मसला किया तो वो कॉइल हमने निकाल के तो वो चेंज कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वो मसला नहीं आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी। स्लो में भी हमने चेक कर लिया।